गुड मॉर्निंग एवरीवन. लिसन, 10th बी ने आई थिंक मार्किंग स्कीम देखी होगी. 10th सी सुनो ध्यान नाल, राइट. सो बच्चे थानू जरा पेपर है वो आना है 40 मार्क्स का, बट ओदे विच क्वेश्चंस किन्ने होंगे? टोटल क्वेश्चंस होंगे ओदे विच 50, बट तुसी करने किन्ने ने 40. वो करने किद्दां नु ध्यान नाल सुनो, ठीक है? क्योंकि सी क्वेश्चन नंबर्स मैं थानू दसांगी, ठीक है? चॉइस होएगी, पर ये ना होवे कि सपोज इसका पहले 6 क्वेश्चंस ने, उन्होंने विचों दी तुसी 6 दे 6 ही कर लो. उन्होंने बहुत ध्यान नाल करना है, ठीक है? ते पहले 6 दे विचों तुसी 5 करने ने कोई. हुण जिहड़ा तुहानूं आंदा होएगा तुसी सिर्फ उहनूं अटैम्प्ट करियो. ओवर अटैम्प्ट बिल्कुल ना करियो, बिकॉज ओवर अटैम्प्ट जिन्ने बच्चे ने 6 दे 6 कर ले उहदे पहले 5 गिने जाणगे. 6वां चाहे तुहाडा ठीक भी होवे ते पंजवां थोड़ा गलत होवे, बट कंसीडर थोड़ा पहले 5 ही किते जाणगे. इज इट क्लियर? सो उना दे क्वेश्चन नंबर लिख लो ताकि तुहानू अगों दी कोई कंफ्यूजन ना रहे. सो 3 पार्ट्स विच थोड़ा पेपर है, राइट. फर्स्ट है पढ़न कौशल. ठीक है, ओके. पढ़न कौशल दे विच 15 मार्क्स ने. अनिठा वार्तक पैरा, ठीक है? क्वेश्चन नंबर 1-6, क्लियर? क्वेश्चन नंबर 1-6, हां जी. एदे विच्चों दी बेटा हेडिंग आएगी ऊपर लिखी हुई कि 6 विच्चों दी कोई 5 करो. तो हुण तुसी देखना है कि केड़े तुहानू 5 आंदे ने, तुसी ओहो वाले 5 करने ने. 6वें नो अटेम्प्ट बिल्कुल भी नहीं करना. सो क्वेश्चन नंबर पा लो 1-6, तुसी कोई 5 करने ने, ठीक है? सेकंड फेर वार्तक पैरा, क्वेश्चन नंबर 7-12, हो गए 6, फिर तुसी इन विचों दी कोई 5 करने हैं. क्वेश्चन नंबर 7-12, ठीक है? 6ਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਕਿੰਨੇ ਕਰਨੇ ਨੇ? ਕੋਈ 5, ਕਲੀਅਰ ਹੈ? ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕਾਫ ਟੁਕੜੀ, सेम पैटर्न. टोटल 6 क्वेश्चन आएंगे, तुसी 5 करने होंगे. क्वेश्चन नंबर नोट कर लो 13-18, ठीक है? मतलब पहले 18 क्वेश्चंस तुहानू आएंगे पढ़न कौशल दे. मार्क्स होंगे इहदे 15. सेकंड पार्ट व्याकरण. ਭਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਪਹਿਲਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਹੋਏਗਾ ਸਮਾਸੀ, ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 19-23. ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 19-23, ਰਾਈਟ. ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਣਗੇ 5, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਨੇ? ਕੋਈ 4. ਸਮਾਸੀ ਸ਼ਬਦ 4 ਨੰਬਰ ਦੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਬਹੁਅਰਥਕ ਸ਼ਬਦ, ਬਹੁਅਰਥਕ ਸ਼ਬਦ 24-28, ਇਹ ਵੀ 5 ਆਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਕਰਨੇ ਹਨ ਕੋਈ 4. 24-28, 5 ਆਣਗੇ, ਕੋਈ 4 ਕਰਨੇ ਨੇ, ਠੀਕ. ਦੈਨ ਮੁਹਾਵਰੇ. ਮੁਹਾਵਰੇ 29-31, 3 ਆਣਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ 2 ਕਰਨੇ ਹੋਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ? 10 ਨੰਬਰ ਦਾ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ, 15 ਨੰਬਰ ਦਾ ਇਹ, ਮਤਲਬ 25 ਨੰਬਰ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗ੍ਰੈਮਰ ਹੈ, ਰਾਈਟ. ਇਹ ਹੋਏਗਾ 10 ਨੰਬਰ ਦਾ ਗ੍ਰੈਮਰ ਪੋਰਸ਼ਨ, ਹੋ ਗਿਆ. ਨੈਕਸਟ ਥਰਡ ਪਾਠ ਪੁਸਤਕ ਭਾਗ. ਪਾਠ ਪੁਸਤਕ 15 ਨੰਬਰ ਦੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਕਾਵ ਰਚਨਾਵਾਂ. ਕਾਵ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ 5 ਕੁਐਸਚਨ ਆਣਗੇ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ 4 ਕਰਨੇ ਹੋਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ ਲਿਖ ਲਓ 32-36, ਕੋਈ 4 ਕਰਨੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ? ਦੈਨ ਵਾਰਤਕ ਲੇਖ, 2 ਲੇਖ ਨੇ,
ਇਹਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ ਲਿਖ ਲਓ 37 ਟੂ 42 ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਚਾਰ ਕਰਨੇ ਆ ਕੋਈ ਪੰਜ ਆਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕਹਾਣੀ 43 ਟੂ 46 ਲੇਖ ਦੇ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜ ਕੁਐਸਚਨ ਆਣਗੇ ਕਾਵ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜ ਕੁਐਸਚਨ ਆਣਗੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਕੋਈ ਚਾਰ ਕਰਨੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਕਹਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਚਾਰ ਕੁਐਸਚਨ ਆਣਗੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਕੋਈ ਤਿੰਨ ਕਰਨੇ ਨੇ ਸੇਮ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਕਾਂਗੀ ਇਕਾਂਗੀ 46 ਟੂ 50 ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਕਿੰਨੇ ਕਰਨੇ ਨੇ ਤਿੰਨ ਹੋ ਗਏ 15 ਨੰਬਰ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਸੁਣੋ ਮੈਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਨਸਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 50 ਦੇ 50 ਹੀ ਅਟੈਂਪਟ ਕਰ ਲਓ ਓਵਰ ਅਟੈਂਪਟਿੰਗ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਵਾਈਟਨਰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਣਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰਕੇ ਚੱਲੋ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਈਨਲ ਪੇਪਰ ਨੇ ਰਾਈਟ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਫਾਈਨਲ ਪੇਪਰ ਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਹੋਏਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਓਵਰ ਅਟੈਂਪਟਿੰਗ ਦੇ ਮਾਰਕਸ ਨਹੀਂ ਕਟਣਗੇ ਬੱਚੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ 6 ਦੇ 6 ਕਰ ਲੈਣਾ ਤੇ ਪਹਿਲੇ 5 ਹੀ ਕੰਸੀਡਰ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ 6ਵਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਵੇਂ ਸਹੀ ਹੋਵੇ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਨਸਰ ਸ਼ੀਟ ਲੈ ਕੇ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਆਓਗੇ ਕਿ ਮੈਮ ਇਹ ਗਲਤ ਹੈ ਇਹ ਸਹੀ ਹੈ ਇਸਕੇ ਨੰਬਰ ਦੇ ਦਿਓ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਓਵਰ ਅਟੈਂਪਟ ਕਰੋ ਹੀ ਨਾ ਸਿੰਪਲ ਵੇ ਪੇਪਰ ਕਰਨ ਦਾ ਕੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਪੈਨਸਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕ੍ਰਾਸ ਲਗਾ ਲਓ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਫੀਡੈਂਸ ਹੈ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਨ ਨਾ ਕਰ ਲਓ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਪੇਪਰ ਦਾ ਪੈਟਰਨ ਆਲ ਨੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਦਾਂ ਆਏਗਾ ਰਾਈਟ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰਾਈਟ ਡਾਊਨ ਸੈਂਟੈਂਸ ਸੈਂਟੈਂਸ ਲਿਖੋ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਕਰ ਮਜ਼ੂਰੀ ਤੇ ਖਾ ਚੂਰੀ ਲਿਖ ਲਓ ਇਹਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਕ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ ਐਕਸਟਰਾ ਹੈ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਕਰ ਮਜ਼ੂਰੀ ਤੇ ਖਾ ਚੂਰੀ ਪਰ ਮਹਿੰਗਾਈ ਵਿੱਚ ਚੂਰੀ ਕਿਵੇਂ ਖਾਈਏ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਰ ਮਜ਼ੂਰੀ ਤੇ ਖਾ ਚੂਰੀ ਪਰ ਮਹਿੰਗਾਈ ਵਿੱਚ ਚੂਰੀ ਕਿਵੇਂ ਖਾਈਏ ਕਰ ਭਰ ਭਰ ਕੇ ਥੱਕ ਗਏ ਕਰ ਕਰਾਰਾ ਕਰ ਭਰ ਭਰ ਕੇ ਥੱਕ ਗਏ ਮੇਰੇ ਤੇ ਕਰ ਪੈਰ ਹੀ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਕਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਲਿਓ ਮੇਰੇ ਤੇ ਕਰ ਪੈਰ ਹੀ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਕਰ ਆਇਆ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਨੋ ਦੇਖੋ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਰ ਮਜ਼ੂਰੀ ਤੇ ਖਾ ਚੂਰੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰ ਫਿਰ ਪਰ ਮਹਿੰਗਾਈ ਵਿੱਚ ਚੂਰੀ ਕਿਵੇਂ ਖਾਈਏ ਕਰ ਭਰ ਭਰ ਕੇ ਥੱਕ ਗਏ ਇਹ ਵਾਲੇ ਕਰ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਨਸਰ ਦੇਣਾ ਟੈਕਸ ਗੁੱਡ ਟੈਕਸ ਓਕੇ ਡਨ ਨੈਕਸਟ ਹਥਲਾ ਕੰਮ ਛੇਤੀ ਪੂਰਾ ਕਰ ਲੋ ਹਥਲਾ ਹਥਲਾ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕੰਮ ਹਥਲਾ ਕੰਮ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਪੂਰਾ ਕਰ ਲੋ ਕਿਉਂਕਿ ਕਰਮੇ ਦਾ ਬਾਪੂ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਹਥਲਾ ਕੰਮ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਪੂਰਾ ਕਰ ਲੋ ਪਹਿਲੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਮੁਕੰਮਲ ਕਿਉਂਕਿ ਕਰਮੇ ਦਾ ਬਾਪੂ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਦੇ ਸੰਸਕਾਰ ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕਰਮੇ ਦਾ ਬਾਪੂ ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਭਗਤ ਸੀ ਗੁੱਡ ਪੱਕਾ ਦੇਸ਼ ਭਗਤ ਸੀ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਆਏ ਪੂਰੇ ਸ਼ਬਦ ਤੋਂ ਕੀ ਭਾਵ ਹੈ ਡਨ ਨੈਕਸਟ ਡੰਡੀ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਬਹੁ ਅਰਥਕ ਨਹੀਂ ਹਨ
ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਵਾਲੇ ਚ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਲਿਖੋ ਡੰਡੀ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਬਹੁ ਅਰਥਕ ਨਹੀਂ ਹਨ। ਫਸਟ ਆਪਸ਼ਨ ਰਾਹਾ ਗਹਿਣਾ, ਸੈਕਿੰਡ ਤਿਲਕ ਬੂਟਾ। ਫਸਟ ਰਾਹਾ ਗਹਿਣਾ, ਸੈਕਿੰਡ ਤਿਲਕ ਬੂਟਾ, ਥਰਡ ਵਿਸਰਾਮ ਚਿੰਨ ਤੇ ਫੋਰਥ ਸੋਟੀ ਰਾਹ। ਬਹੁ ਅਰਥਕ ਨਹੀਂ ਹਨ। ਤਿਲਕ ਤੇ ਬੂਟਾ। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है, झूठ मारन करके मुकेश नू स्कूलो मार पई। झूठ बोलन करके मुकेश नू स्कूलो मार पई। पहले झूठ का की मतलब है? मार पई। ओके, नेक्स्ट, पता नहीं कि उसनु की मार वग गई है। पता नहीं के की मार वग गई है कि सब दे पैसे मार लेंदा है। ओके, ऑप्शंस ने एदे विच चौथे मार शब्द के की अर्थन। जे पेपर विच तुहानू सेंटेंस वाला आवे ना, ओ वाला वर्ड ना इदा अंडरलाइन किता होएगा ते नाल ओदे लिखिया भी होएगा, उहनू ध्यान नाल देख लियो कि केड़े वाला पुछा है, पहला दूसरा तीसरा या चौथा। ठीक है, सो ऑप्शंस आर कुट बोलना, हड़प करना या बिगड़ी आदत। हड़प करना। ओके, ओके, नेक्स्ट लिखो केड़ा शब्द लीक शब्द का बहु अर्थक नहीं है। लीक, ये थोड़ी बुक विच नहीं है, सो लिख लो केड़ा शब्द लीक शब्द का बहु अर्थक नहीं है। ऑप्शंस लकीर है, कलंक, चोना, फोर्थ दाग। चोना नहीं है, लकीर भी है, कलंक भी है, दाग भी है, सो राइट आंसर इज चोना। ठीक है, भंग शब्द का बहु अर्थक नहीं है। भंग, रुकावट, तोड़ना, विघन, नशीली बूटी। विघन, रुकावट नहीं है, क्योंकि आप कहने ना उन्हें मेरे काम विच भंग पा दिती, विघन पा दिता। विघन पाना होर चीज है, रुकावट होर चीज है। ठीक है ना, सो रुकावट सही है। ओके, नेक्स्ट सुनो, कार शब्द का बहु अर्थक शब्द चुनो। हुण तुसी सही वाला चुनना है, कार दा। कार, मकान, फर्स्ट ऑप्शन कार स्लैश मकान, कम काज, थर्ड कला हुनर, चिट्ठी पत्र। है कम काज है बेटा, बहु अर्थक शब्द है। नहीं ते है नु थोड़ा ध्यान नाल देख लियो। नेक्स्ट, कार शब्द दा बहु अर्थक शब्द चुनो। कार दा पक्का रारा। टैक्स कर फर्स्ट ऑप्शन, सुनो पहला। दूसरा कम खत, थर्ड टेक्स्ट हाथ। हां जी पक्का, टेक्स्ट ते हाथ, राइट। कोट शब्द दे बहु अर्थक शब्द चुनो। वैसे कोट दे किड़े किड़े बहु अर्थक शब्द होंगे ने? कोट, हाँ, कोट किला। एक पैसे नु भी आपा कहने ना करोड़।
हस्य शब्द का बहुअर्थक नहीं है। हस्य शब्द का अकल, दिमाग, बुद्धि, सुस्त, ठीक है। ये कुछ एक्स्ट्रा सी, हस सुस्त नहीं होता। अकल किदा होएगा, सेंटेंस बनाओ। एक ना साडे हड्डी हुंदी है, ओनू आपां बोल दिंदे आ, ठीक है। ओके मुहावरे, जिहड़ा तुहानू लगेगा कि इह टफ है, एक्स्ट्रा है, ओनू कर लियो। मैं बोलदी हां ऑप्शंस तो बिना अगर तुसी आंसर देना चाहोगे तां वेल एंड गुड है, क्योंकि तुहानू ऑप्शंस दी आदत पई हुई है, राइट। कठपुतली होना, कन्न करने, करने करने परने नहीं है, कर्ण करने, कर्ण करने। ओके सुन लो, सबक लेना, सबक देना, सबक सीखना, सबक मंगना, कर्ण करने, सबक लेना, कन्ना ते जू ना सरकनी, कन्न केसल मारना, केसल मतलब उन्हें गल नू इग्नोर कर दिता, कसवट्टी उपर लगाना, कसवट्टी उपर लगाना, ए आई थिंक थोड़ी बुक च नहीं है, कसवट्टी उपर लगाना। ऑप्शंस बोल दिया मैं, वड्याई मिलनी, परख करनी, पाज उगड़ना, हौसला छड़ देना। कसवट्टी, परख करनी, गुड। आपा कह देंदे कि उन्हों कसवट्टी उत्ते परख्या जा रहा है, सो परख करनी। कणक नाल कुण पिसना, वेरी गुड। दोषी दे नाल निर्दोषा फड़िया जाना। कख पन के दूरा ना करना, कोई काम ना करना। कच्छ तो कंचन बनाना, कच तो कंचन, गुणहीन व्यक्ति नू कंचन की हुंदा, बहुत महंगा ना, बहुत प्राइस वाला। गुणहीन व्यक्ति नू गुणवान बना देना, कच तो कंचन, राइट। कलम दा तनी, कलम दा तनी, लिखारी, वड्डा लिखारी। किताबी कीड़ा, कुजे विच समुंदर बंद करना, थोड़े विच बहुत कुछ कह देना। खाक छान दे फिरना, खून निखट्टू जाने, खून निखट्टू जाने। बहुत डरना, चिंता लगी रहनी, सारा धन खत्म होना या फिक्र करना, सारा तन खत्म। खून सफेद होना, खून सफेद होना, अपनापन खत्म हो जाना। खे उड़ानी, खे उड़ानी बेटा, खिल्ली उड़ानी नहीं है, खे उड़ानी। बदनामी करनी, बदनामी करनी नहीं। खंभ ला के उड़ जाना, खंभ ला के उठ जाना। ऑप्शन सुनो, बहुत थक जाना, अचानक डर जाना, कोई थौ पता ना होना, कुराहे पै जाना। कोई थां पता ना, देखो आप कहने नहीं हो, कोई ओ बंदा खंभ ला के उठ गया, मतलब ओदा कोई थौ पता नहीं रह गया, ओदा कोई टिकाना नहीं रह गया। सो कोई थौ पता ना होना, राइट आंसर। खाना खराब होना, खाना खराब होना, खाना के नू कहंदे ने, नो घर नू। एक है खाना खराब होना, एक है खाना आबाद होना। खाना खराब मतलब घर बर्बाद, खाना आबाद मतलब घर बस गया, आबाद हो गया। खाको शाह होना, खाको शाह होना, वेरी गुड। खाक के नू कहंदे ने, मिट्टी नू,
ठीक है, शाह मतलब बहुत वड्डा, गरीब तो अमीर होना। नेक्स्ट खखा पाक, खान्यो जानी, खान्यो जानी केवल सुपने देखना, रंग उड़ जाना, काबर जाना, गल खत्म कर देनी। खार खानी, खार खानी, खार बहुत बार सुनिया है तुसी, खार खानी ईरखा करनी। खिल्ली उड़ाना, खातर करनी, सेवा करनी। खान नू पैना, खान नू पैना चुट के पैना या औखे होके बोलना है ना। खोपरी विच आना, खोपरी विच आना ए वाली मतलब की हुंदा, तुहाडी कोई गल है तुहाडी खोपरी विच पै गई, तुहानू मतलब किसी गल दी समझ लग गई। गलो लौना, गलो लाता पिछा छुड़ाना, गल खत्म कर देनी। गिल्ला पीन पौना, गिल्ला पीन पौना काम नू लटकाई रखना। गोंदा गुंदना, तरक्की करना। आकड़ पलनी, साजिश करनी, दोष साजिश करनी। गुड्डी चढ़नी, गद गद होना, गंड दा पूरा होना, गंड दा पूरा होना, अमीर होना। गंड वाले ना तीन चार ने, एक गंड तुप करनी, ओदा की है गंड तुप करनी, सौदेबाजी करनी आपस विच। गऊ दा जाया, गऊ दा जाया खुशकिस्मत होना, काबल जाना, बहुत पला मानस या शर्मिंदा होना, बहुत पला मानस। गड़े मार होना, गड़े मार होना काम औखे सौखे करना, बहुत मुसीबत आनिया, तबाह हो जाना, ईरखा करना। गड़े मार होना, तबाह हो जाना। गड़े मार नहीं हुंदी, औले नहीं पैंदे, गड़े मार होगी फसल सारी तबाह हो गई। गड़े दा हार बन जाना, गिरगिट वांग रंग बदलना, गोंगलुआं तो मिट्टी चाड़ना, गोंगलुआं तो मिट्टी चाड़ना। ऑप्शंस बोल दी है मैं। अंदरों अंदरी दुखी होना, केवल विखावेली काम करना, केवल विखावेली काम करना। गल पैना, घर फूक तमाशा देखना, घर पा लेना, घर पा लेना या डेरा बागे बह जाना। कट्टा छानना, अवारा फिरना। काओ आठर ने, ए थोड़ी बुक विच नहीं है। काओ काओ के नू कहंदे आ, जख्म ठीक होने। कड़े जड्डा मोती, कड़े जड्डा मोती ऑप्शंस, कड़े जड्डा मोती बहुत सियाना। ठीक है, ओके बेटा, टाइम इज ओवर, थैंक यू सो